तो तू छोटू ना कोई काम करेगा। टायर लगा ले, पंचर जोड़ ले, सब उस्ताद ही काम करेंगे। उस्ताद कने बैठा कर करीम में कतई है। आज इंजन सही करते, पूरा मोटर तैयार कर दिया आज। चले भाई। हाँ म्याऊ ना गया था आज कोई? कौन गया था? अरे यार छोटू बता के ना जाता है यार। समोसे मंगाते यार म्याऊ से छोटू। और ये है बर्फ बन जाते। तो जब बराबर में आ गया इसी की कड़िया है, देखो तो मेहंदी लगा ली सब पैरों में। यार छोटू साफ करो उसे। साफ करो। मेहंदी लग गई। गोरे गोरे हो जाएंगे पैर। हैं? ये मजा ले। सोहेल भाई बाइक रिपेयरिंग करते हुए घराला चौराहा। ये सोहेल भाई के चेले हैं, बहुत ही मज़ेदार व्यक्ति है। ये अपनी चप्पल साफ करते हुए, और ये चमक गई पूरी तरीके से। इन्होंने देखो कितना अपने उस्ताद का नुकसान गिरा है, काला ऑयल गिराया है। अब ये अपनी चप्पल चमकाने में बैठे हुए हैं। ये इनके उस्ताद बैठे हैं, मौज ले रहे हैं, इंजन बांध रहे हैं। हीरो होंडा मोटरसाइकिल पर। और ये चैनी हमारे मुस्कुराते हुए, लगता है इनका काम पूरा हो चुका है। और ये लीजिए तैयार हो गया इनका पूरा रेडी मामला। बड़ा खुश है। हाँ फिर कुछ पैर में फंस गया होगा। निकालो निकालो, साफ कर लो। और ये सबसे टॉप लेवल के मिस्त्री हैं, ये सोहेल भाई के भाई कहा जाता है। तभी तो ले रहे हैं ताकि ये सरकार